हेलो नमस्ते, मैं गुड्डू कुमार आप लोग को दिखा रहा हूँ बाहर घर से तिला का। माननीय सांसद महोदय पप्पू यादव जी आज बाहर घर से तिला को में निरीक्षण करने के लिए पहुँचे। ये दृश्य बिहार की है जो आप अभी फ़ोन में मेरे मोबाइल में यूट्यूब चैनल में देख रहे हैं। और देखिए, देखते ही देखते गंगा माता इस घर को अपनी गोद में समा लिया। ऐसे कई घर ऐसे तबाह हुए, कई परिवार तबाह हुए। इस इलाके में लोग का बहुत क्षतिग्रस्त हुआ है। और ये दृश्य को आप लोग को देखने के लिए पूरे वीडियो में बने रहिए। इस दृश्य को देखने के लिए आपके अंदर जिगर होना चाहिए, और जो जिगर वाला है वही देख सकता है इस दृश्य को। दिल दहला देने वाला ये दृश्य है।